तो उन्होंने बताया कि उनके पिताजी का जन्मदिन है। तो ऐसे फ़नी मोमेंट होते रहते हैं। हम लोग इस पथ पे लगातार जा रहे हैं। हालांकि आपको एक साइड से दिखाई दे रहा होगा, लेकिन अब क्या कर सकते हैं। ये यहाँ पे देख सकते हैं, ये खाने पीने की व्यवस्था है। ये कॉजी ईट्स कैफ़े है जो गेटल पार्क में है। ये मेन्यू देख सकते हैं यहाँ पे। ये सन का परफेक्ट व्यू देख सकते हैं आप, इससे बढ़िया व्यू नहीं मिल सकता है आपको। ये चारों तरफ हरियाली देख सकते हैं आप। घूमने के लिए एक परफेक्ट प्लेस है। ये देखिए गेटल पार्क का ये बोर्ड लगा हुआ है, जिसमें ध्यान कर सकते हैं आप, योग कर सकते हैं और योग के बहुत सारे अभ्यास भी कर सकते हैं। यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पे एक कुत्ता और कुतिया वैलेंटाइन डे मनाने आए हैं। आप देख सकते हैं वे यहाँ से सीख रहे हैं सुबह। आज अटल पार्क में थोड़ा बदला स्वरूप दिख रहा है। साफ़ सफाई बहुत ज़्यादा हो गई। हो सकता है कि पिछला ब्लॉग हम लोगों ने बनवाया था उसका कुछ असर पड़ा हुआ है। आप देख सकते हैं यहाँ पे ये हर एक